नमस्कार, मेरी कब्ता का शिर्षक है मेरा देबता, यह मेरे दूसरे काब्रे संग्रा, मैं सडक हूँ, मैं संकलित है, मेरा देबता, देबता मैं भी पालता हूँ, मगर जरूरी है कि वह मेरे स्वभाब पर चड़े, सहज, सहर्ष और समानुकूल, जो मेरा पथ प्रदर्शक हो, मगर जिसे मेरा प्रारवध तै करने का गुमान न हो, जिसके आगे मेरा सिर जुक जाए, स्वयमेब, सादर और मैं छोटा भी न हूँ, अपनी नजरों में। देवता मैं भी पालता हूँ, मगर जो देश देशांतर के पार, किसी अद्रिश्य दुनिया में, किसी छितिज पर या उसके पार निबास ना करता हूँ, बलकि जो मेरे आस पास, किसी भटकाव में, तो कभी किसी सफर पर, किसी रास्ते में, तो कभी किसी मंजिल पर, पडोस में, तो कभी मेरे कारेस्थल पर, धूप, बारिश, सहती, और हर मौसम के उतार, चड़ाव को जेलिती, इसी पृत्रिवी पर रहता हूँ, किसी संकट में उसे गुहार करने के लिए मंदिर, तो कभी मस्जिद के घंटे आजान का सहारा लेना पड़े, और नहीं किसी पवित्र चोखट स्थल तक पहुचने के लिए, किसी रेलम पेल का गरिमाहीन, असुरक्षित और दैनिये हिस्सा बनना पड़े मुझे, बलकी किसी धूप च्छाओं में, जो मेरे जुके ठके कंधे पर अपना स्नेह पगा हाथ रख दे, अयाचित, अनापेक्छित, भार, अभार से मुक्त, और हो सके अगर उसके वश में, तो उबार दे मुझे अपने तें, किसी समस्या से, किसी हद तक, बेशक कभी कभार ही सही, देवता मैं भी पालता हूँ, मगर जिसकी महानता, मेरी आस्था के लिए गरिष्ठ न हो, जो मिथकों से आया, सत्तासीन, आपाद मस्तक, कोई कुलीन न हो, देवत्व जिसके लिए, उत्राधिकार में प्राप्त, निराभोग विलास न हो, बलकि जो करमठ पुरुशार्थी हो, पसीना बहाना जानता हो, जिसे आख्यान तराता न कहता हो, मगर अपनी सदाश्यता में, जो हर लड़खड़ाते कौदम को संभालना चाहता हो, खुद को गिरने से, देवता मैं भी पालता हूँ, मगर जो उद्धत न हो, अपनी सत्ता सीनता में, बलकि जो उद्धत हो, किसी के काम आजाने के लिए, अपनी भरपूर बिनेशिलता के साथ, जो मनुष ही हो, हाड मांस का बना, हमारी बीच का, हम में से उठा हुआ, जिसकी प्रिविर्ती, नियत और लिप्सा अनन्त न हो, जिसकी महिमा, मगर जिसकी कृत में हो यह संभावना, कि वह यादगार वन जाए, अनन्त तक, जिसका बल बेशक कम हो, मगर वह कहीं से अविश्वस्नियन और मायावी न लगे, जो सत्यबादी हो, न हो, मगर सत्यानवेश्य हो, जिसकी परिधान, स्वच्छ और अक्षत ही न हो हर दम, मगर बलकि जिन पर धूल मिट्टी और मैल चिककट भी जमते हों, और जो बीच बीच में अपने इस्तिमाल से छीजते भी हों, देवता मैं भी पालता हूँ, मगर वैसे नहीं, जो अपने अहम और लालच के वशिभूत, समस्त स्रिष्टी को ही दौँ पर लगा दे, और जिसके लिए किसी कामायनी कार को कहना पड़े, देव दंभ के महा मेध में सब कुछ ही बन गया हविश्य, देवता मैं भी पालता हूँ, मगर जरूरी है कि वह हो इतना साधारण और अपना, कि कहीं से देवता लगे मुझे और न दुनिया को ही, धन्यवाद.